अस्सलाम वालेकुम गाइज़, वेलकम बैक टू अनदर यूट्यूब वीडियो। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो ड्राइविंग लाइसेंस है मेरा अल्हम्दुलिल्लाह जो कि बन गया अल्हम्दुलिल्लाह, कार का भी और बाइक का भी, उसकी कुछ टिप्स बताऊंगा। मेरा पास हो गया जो ड्राइविंग टेस्ट था कार का। अगर आपको ड्राइविंग पहले से आती है फिर तो आपके लिए कोई मसला नहीं है ऑस्ट्रेलिया का ड्राइविंग लाइसेंस का जो टेस्ट है वो पास करना, लेकिन उसके साथ आपको कुछ टिप्स पता होनी चाहिए, जो रूल्स हैं इनके ना। तो जब आप ड्राइव करते हैं ना, जो मेन रूल है जो स्टूडेंट सबसे ज़्यादा गलती करता है वो ये होता है कि आप जब भी आपने लेफ़्ट इंडिकेटर लगाना है ना गाड़ी का, उसके साथ ही आपने पहले लेफ़्ट इस तरह देखना है मुड़ के, जिसको शोल्डर चेक कहते हैं। शोल्डर चेक करना है, लेकिन बैक मिरर जो गाड़ी का है, एक तो साइड वाला मिरर होता है, मिरर नहीं सॉरी विंडो, साइड विंडो होती है, जो बैक विंडो होती है बैक सीट वाली विंडो, उसमें आपने उधर देखना है। या कुछ गाड़ियों में ट्रायंगल विंडो भी होती है बैक सीट के पीछे, तो ट्रायंगल विंडो या बैक विंडो में आपने देखना है। जब भी अगर आपने लेफ़्ट मुड़ना है या हल्का सा लेफ़्ट टर्न लेना है, 1 मीटर से ज़्यादा जब आपने टर्न लेना है, तो आपने मुड़ के इस तरह देखना है। ऐसे फॉर एग्जांपल मैंने स्टीयरिंग पकड़ा हुआ है तो ऐसे देखना है। ये सबसे ज़्यादा की गलती होती है जो नहीं देखते। हमें आदत पड़ी हुई है साइड वाले मिरर्स में देखने की, हम जब भी टर्न करेंगे हम साइड वाले मिरर में देखेंगे, तो ये इनफ नहीं है। यू हैव टू सी इन योर बैक विंडो लाइक दिस। अगर इधर को मूव करना है तो इस तरह आपने देखना है। तो ये जो बहुत मेजर मिस्टेक स्टूडेंट करते हैं, ये सबसे मेजर मिस्टेक उनमें से एक ये है कि आप साइड पे नहीं देखते। दूसरी मिस्टेक जो करते हैं वो ये होती है कि हमने फॉर एग्जांपल हम जा रहे हैं लेफ़्ट साइड पे, रोड के लेफ़्ट पे चला रहे हैं गाड़ी और हमने लेफ़्ट टर्न लेना है, तो हमें जो लेफ़्ट टर्न है सेंटर से नहीं लेना, हमें हमेशा लेफ़्ट टर्न लेफ़्ट साइड से ही लेना है। स्ट्रेट जा रहे हैं, इंटरसेक्शन आ गया, हमने लेफ़्ट होना है, हमने फुल लेफ़्ट से ही टर्न लेना है, ना के दरमियान में जो लाइन लगी होती है, कट वाली लाइन लगी हो या डबल लाइन को तो क्रॉस करना ही नहीं ना कहीं भी। तो जो कट वाली लाइन लगी हो, कट थोड़े से होते हैं, उसको भी नहीं क्रॉस करना आपने जब आपने टर्न ले रहा होना है। तो इसलिए ये दूसरी मिस्टेक जो मेन होती है, जो मेरे से भी हुई थी हल्की सी, लेकिन वो इग्नोरेबल थी, उसमें सिर्फ 3 पॉइंट्स कटते हैं। लेकिन आप अगर 3-3 करके 3-3 करके 9 या 10 पॉइंट्स कटवा लेते हैं इसमें, तो आप फेल हो जाओगे टेस्ट में। इसलिए ये गलती बिल्कुल नहीं करनी। जो लेफ़्ट टर्न होता है वो शॉर्ट टर्न होता है, उसको आपने लेफ़्ट से ही टर्न करना है। और जो राइट टर्न जब लेना है आपने, तब भी आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपकी जो लाइन जा रही है उसको आप क्रॉस ना करो बिल्कुल भी, थोड़ा सा भी टायर उसके ऊपर ना आए। आपकी जो स्पीड है वो अगर 60 का जोन है तो आपकी जो स्पीड है 55 से कम होनी चाहिए, 50 तक होनी चाहिए, इससे ज़्यादा ना जाए आपकी स्पीड 55 से। ये भी कुछ स्टूडेंट मिस्टेक कर देंगे। अगर आपकी स्पीड 60 से 61 होगी तो आपका टेस्ट फेल है, क्योंकि आप टेस्ट दे रहे हो, आप ड्राइविंग नहीं कर रहे। उधर ये नहीं दिखा रहे कि मुझे ड्राइविंग आती है, आपने टेस्ट देना है, रूल का हिसाब रखना है। और क्योंकि आप टेस्ट दे रहे हो, बाकी लोग तो ड्राइव कर रहे हैं जैसे भी करें, आपने इन चीज़ों का ध्यान रखना। और मतलब मैंने जो क्लास ली थी टेस्ट देने से पहले, उसमें मुझे इन चीज़ों का बताया गया था। और उसमें ये सीन है कि हमें गाड़ी ड्राइव करके दिखानी होती है तकरीबन 20-1 मिनट ना, उनको साथ जो टेस्टिंग ऑफिसर होता है जो ट्रैफिक का, वो आपके साथ बैठेगा या बैठेगी, वो इन चीज़ों को नोट करेगी या करेगा और लिखेगी कि क्या क्या इसमें गलती की है। तो पॉइंट्स होते हैं हर चीज़ के, इसलिए इन सभी चीज़ों का ख्याल रखना है। तो मेरा अल्हम्दुलिल्लाह पास हो गया, सभी ठीक थी चीज़ें। मैंने सिर्फ एक मिस्टेक की थी हल्की सी, कि मैं टर्न ले रहा था, मैंने थोड़ा सा लॉन्ग टर्न ले लिया था लेफ़्ट वाला, हालांकि वो शॉर्ट था, फुल लेफ़्ट पे ही मुझे रहना था, तो वो इतनी सी इग्नोरेबल होती है। और बस यही चीज़ें थी। तो अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। होपफुली आप नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखेंगे अगर आपने ये देखी है। थैंक यू सो मच। अगर वीडियो देखने एंड तक आए हैं, अपना ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।